हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माई खाना खजाना। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ खांसी का आयुर्वेदिक उपचार। खांसी दो तरह के होते हैं। एक तो सीजनल होता है जो कि मौसम चेंज करने की वजह से होता है, और एक पुरानी खांसी होती है। तो पुरानी खांसी का तो आप उपचार डॉक्टर से करवाएं और वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन ये मौसम चेंज वाली खांसी जो होती है, जो मौसम बदलने के कारण आपको हो रही है, उसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगी सीतोपलादी चूर्ण शहद में मिलाकर चाटने से खांसी में आराम मिलता है। इसके अलावा तालिशादी चूर्ण दिन भर में 2 से 3 बार लेने से खांसी में कमी आती है। हल्दी, गुड़, पकी फिटकरी का चूर्ण मिलाकर गोलियां बनाकर लेने से भी खांसी कम होती है। तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय खांसी में सबसे बढ़िया रहती है। इन तीनों को मिक्स करके आप चाय बना लो, खांसी में बहुत आराम मिलेगा। गुनगुने पानी से गरारे करने से भी गले को आराम मिलता है और खांसी भी कम हो जाती है। सूखी खांसी में काली मिर्च को पीसकर घी में भूनकर लेना भी बहुत ही अच्छा रहता है। चंदामृत रस में खांसी में बहुत फायदा करता है। हींग, त्रिफला, मुलैठी और मिश्री को नींबू के रस में मिलाकर लेने से खांसी कम हो जाती है और खांसी ठीक भी होती है। त्रिफला और शहद बराबर मात्रा में मिलाकर लेने से भी खांसी में बहुत ज्यादा फायदा होता है। गले में खड़ास होने पर कंठकारी अवहेल आधा चम्मच 2 बार पानी में लेने से भी खांसी बहुत जल्दी ठीक होती है। पिपली, काली मिर्च, सौंठ और मुलैठी का चूर्ण बनाकर 1/4 चम्मच शहद के साथ लेना अच्छा रहता है। पान का पत्ता और थोड़ी सी अजवाइन पानी में चुटकी भर काला नमक व शहद मिलाकर लेना भी खांसी के लिए बहुत फायदेमंद होता है। खासकर बच्चों के लिए पान का पत्ता और थोड़ी सी अजवाइन पानी में चुटकी भर काला नमक और शहद मिलाकर अगर बच्चों को खांसी हो रही है तो ये देना बहुत ही फायदेमंद होता है। इससे बच्चे खा भी लेते हैं और उनकी खांसी भी ठीक हो जाती है। तो ये था फ्रेंड्स खांसी का आयुर्वेदिक उपचार, खांसी का घरेलू उपचार जो मैंने अभी आपको बताया। अगर आपको अच्छा लगे तो इसे इस्तेमाल करें और आसपास जिन्हें भी खांसी की प्रॉब्लम हो रही हो उनके साथ शेयर भी कर सकते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।